एवं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना अथवा आगामी दिन में ओडिशा में प्रबल वर्षा एवं शीत को नहीं आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर एक विशेष सूचना सामना आसी तेज बर्तमान जहाँ सूचना मिली पागरे विशेष परिवर्तन हेबना एवं पाग कोहला रज तेबे यापर पागरे परिवर्तन देखा मिल कमिपारे वर्षार प्रभाव अधिक अधिक मात्रा खरा देखा मिल एवं शीतर लहरी देखा मिल सहित कुहुड़ी होबार संभावना रही आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर वार्निंग कर केतेक जिला तेज ओडिशा रे केउ सब जिले में अधिक अधिक मात्रा कुहुड़ीर संभावना रही एवं शीतर बढ़िबार संभावना रही ताने वीडियो संपूर्ण अपडेट पाइबे ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखु जहाँफल लेटेस्ट पाणीपागर सटीक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल आप पाइपर तेज लेट नक चलते खबर पर नजर पकाइबा। तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिली दुर्बल है लघुचाप राज्य में कम वर्षार प्रभाव शुक्रवार ठारू पागरे परिवर्तन देखा मिल गुरुवार देखा मिलता होगा जाऊा अधिक अधिक मात्रा कुहुड़ी केउ जिले रही जाना से पर्यंत सामान्य पश्चिम दिग को गति कर दुर्बल है लघुचाप उपकूल समेत अभ्यंतरीण ओडिशा रे कोहला पाग जारी रही आज वर्षार परिमाण धीरे धीरे कम एवं शीतर परिमाण बढ़िबा नहीं आकलन कर जलवायु केन्द्र पक्षर पाणीपाग विभाग कही शुक्रवार रे नवरंगपुर कलाहांडी कंधमाल रायगड़ा गजपति गंजाम जिले में स्थाने स्थाने हालुकार मध्यम धरणर कुहुड़ी देखा मिल अधिक अधिक मात्रा कुहुड़ी रही शुक्रवार ठारू सारा राज्य में पाग शुखिला 31 तारिख पर्यंत राज्य में वर्षार संभावना नथिला बेले भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर पूर्वानुमान कराଯାଇଛି अन्य पक्षरे राज्य में कुहुड़ी बढ़िबार संभावना रही शुक्रवार सकाळे बरगड़ सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा मयूरभंज केन्दुझर संबलपुर बलांगीर सोनपुर घन घन कुहुड़ी हो पारे शुक्रवार रात्रि एवं शनिवार सकाळ जाए सोनपुर बौद्ध नुआपड़ा बलांगीर कलाहांडी कंधमाल नवरंगपुर रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी जिले में घन कुहुड़ी एवं सुंदरगढ़ संबलपुर बलांगीर झारसुगुड़ा नुआपड़ा बरगड़ केन्दुझर मयूरभंज जिले में मध्यम धरणर कुहुड़ी नहीं सतर्क सूचना जारी करिछि जलवायु केन्द्र तेबे यह आज मुख्य खबर आपण केउ जिले आम वीडियो को देखुछन्ती आपण अंचल में वर्षा एवं शीतर परिमाण केमिल रही वीडियो कमेंट बॉक्स रे निश्चय कमेंट करी जणांतु तेबे यह आज मुख्य खबर जदि वीडियोटी आपको भल लगी था वीडियो को लाइक करंतु सांगसाथी मान सहित वीडियोटी को अधिक अधिक मात्रा व्हाट्सएप जरिए शेयर करंतु जदि आम चैनल रे आपण अछंती प्रथम थर आम चैनल रे आपण वीडियो देखुछन्ती ताले चैनल टी को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु जहाँफल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल रे आपण पाई परिबे। ब्यूरो रिपोर्ट स्वागत ओडिशा।